Assalamu alaikum, dear students. Finally, we are heading towards the types of social group. अच्छा मैंने यहाँ पे टेक्स्ट जो है ना टाइप करा हुआ है लिखा हुआ है ये इसका लिखने का मकसद ये है ताकि आपको अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है कि व्हाट आर द टाइप्स ऑफ सोशल ग्रुप ठीक है तो आपको स्टार्ट करने में इजी होगी. आप शुरू पे जो है ना ऐसे लिख सकते हैं अपने पेपर के अंदर. On the basis of nature and quality of social interaction, social groups have been classified into primary, secondary, formal, informal, in-group, out-group, horizontal, vertical groups. Many scientists or theorists coined definitions of social groups in different contexts. Some of the important definitions are given below. So here in this video, we will learn about the primary groups and secondary groups. I have already mentioned the names of scientists and their definitions as well. So number one is primary group. Charles Houghton Cooley gave this type of social groups in his book Social Organizations. According to him, primary group is the most simplest and most universal of all the forms of associations. This group attains the social solidarity among the members due to high rate of interaction, intensity in social contacts, duration of contact being extensive, and having common focus of attention for the members. So number two is secondary groups. McIver defined this type of social group in his book Society. Secondary groups may be defined as those associations which are characterized by impersonal or secondary relations. The intimacy within group is relatively lower than that in the primary group. The relations among the teachers and students, buyers and sellers, voters and candidates are secondary groups. Sometimes that group's called the special interest groups. This group is second in importance of life to the participants. Okay? So some examples are over here. Primary group examples are family, nuclear family, you can say a joint family, okay, neighborhoods, play group, gossip groups, gangs, close relation relatives, family friends. Secondary groups examples are members of same professions, nation, okay, unions, political parties, industrial society, kinship groups, relatives, and residents of same area, etc. So ab main acha वैसे आपको I hope कि आपको जो definitions मैं लिखी हैं उसे बहुत कुछ समझ आ गया होगा ये होते क्या हैं primary and secondary groups. लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा refine कर देती हूँ. तो primary groups जैसे कि आपको example से समझ आ जानी चाहिए कि family जैसे हमारे parents हैं ठीक है, neighborhoods हैं, gossip gangs हैं ठीक है. ये ऐसे प्राइमरी ग्रुप्स ऐसे होते हैं जो कि सेल्फ इंटरेस्ट पे काम नहीं करते, मतलब इनको कोई अपना कोई मफाद नहीं होता ठीक है. ये दूसरों के लिए जीते हैं और इनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत होती है. और जो प्राइमरी ग्रुप्स हैं बेसिकली रेफर टू द ग्रुप इन विच द यू नो इंडिविजुअल्स इंटरेक्ट फेस टू फेस और जो इनका इम्पैक्ट होता है सोशल इंटरेक्शन से ठीक है वो बहुत ड्यूरेबल होता है, लॉन्ग लास्टिंग होता है ठीक है. और क्योंकि ये क्लोजली जो है ना वेरी क्लोजली रिलेशनशिप्स के ऊपर बेस करते हैं और एक दूसरे के साथ ये बहुत फेयर होते हैं ठीक है. इनकी अपनी एक इंटीमेसी होती है और इनकी जो मेंटालिटी है साइकोलॉजिकल और जो इनकी और हार्टली जो अंडरस्टैंडिंग है वो एक सेम थिंकिंग के ऊपर जो है ना स्केच कर रही होती है बेस्ड होती है ठीक है. और इनके अंदर कोई वो नहीं होता कि कोई ये किसी पर्पस के तहत नहीं होते हैं ठीक है. ये बस ये इनवॉलंटरी होते हैं ठीक है. ये वॉलंटरी नहीं होते, गैर इरादी तौर पे हो जाते हैं, बन जाते हैं ये ग्रुप्स ठीक है. और बाकी के ये बहुत लॉयल ग्रुप होते हैं, मतलब हमारी फैमिली में जैसे हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे भाई हैं, ये हमसे बहुत लॉयल होते हैं. उनकी अटैचमेंट बहुत हमारे लिए, मतलब हम इमोशनली बहुत अटैच्ड होते हैं दूसरे के साथ ठीक है. किसी को कोई मुसीबत आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, फ़ौरन हम उसके साथ हो जाते हैं ठीक है. और टिपिकली अगर देखा जाए जो हम डेली बेसिस पे एक दूसरे से बातचीत करते हैं ठीक है, एक दूसरे का दुख दर्द बांटते हैं, तो ये सब जो है हमारा प्राइमरी ग्रुप में आता है. इसमें सोर्स ऑफ आइडेंटिटी जो है ना वो एक
बहुत ज़्यादा होता है कि एक दूसरे की शनाख्त के बनाने में हम इस ग्रुप के अंदर, प्राइमरी ग्रुप में एक दूसरे को उसकी आइडेंटिटी बनाने में बहुत कारामद होते हैं, ठीक है। और साथ साथ ये इनमें सिंसेरिटी जो है ना एग्जिस्ट करती है, कंसिस्टेंसी होती है, कॉपरेशन बहुत इसमें होती है, म्यूचुअल रिलेशनशिप्स के ऊपर बेस करते हैं, ठीक है। दैट्स वाई दे कॉल्ड प्राइमरी ग्रुप्स। तो इनका जो भी वो होता है इंटरेक्शन, वो इनफॉर्मल होता है, मतलब फॉर्मल नहीं होता, ठीक है। और सेंस ऑफ सिक्योरिटी जो है एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। अब जब बिलफर्ज हमारे भाई में से अगर किसी को कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो सारे सिबलिंग्स जो हैं उस भाई की खिदमत करना शुरू कर देंगे उसको। अगर खुदा ना खासा कोई किसी का भाई या बहन फ्लू हो जाता है, बीमार हो जाता है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो सारे बहन भाई विद इन पेरेंट्स, ठीक है, और जो नेबरहुड वाले हैं वो भी देखने आ जाते हैं, अच्छा क्या हुआ, बुखार है ये वो इस तरह, ठीक है। तो ऐसे होता है, जैसे प्ले ग्रुप है, हम एक ही मोहल्ले में जहाँ पे हम रहते हैं, तो हमारा एक ही प्ले ग्रुप बना हो ग्राउंड, तो उसमें शाम के टाइम सब लोग जाते हैं, बच्चे खेलते हैं, वॉक करते हैं लोग सब, ठीक है। तो इस तरह मतलब सोन, मतलब जो जो जिसमें आपने प्राइमरी ग्रुप में याद रखना है, ऐसा ग्रुप होता है जिसमें कोई आपका सेल्फ इंटरेस्ट नहीं हो, ठीक है, सिंसेरिटी एग्जिस्ट करती हो, म्यूचुअल रिलेशनशिप हो, ठीक है, और मीटअप्स हों, कॉन्स्टेंटली मीटअप्स हों, क्लोजली आपकी रिलेशनशिप्स हों, सेंस ऑफ सिक्योरिटी इसमें होती है, ठीक है। और भी आप ये बहुत ड्यूरेबल होते हैं, बहुत क्लोज होते हैं, और ये इनफॉर्मल होते हैं, ठीक है, इनफॉर्मल सोशल इंटरेक्शन पे बेस करते हैं। सो नंबर टू इज सेकेंडरी ग्रुप्स। अच्छा, सेकेंडरी ग्रुप्स जो हैं प्राइमरी ग्रुप के ऑपोजिट होते हैं, ठीक है। मतलब जो मैंने आपको प्राइमरी ग्रुप के बारे में बताया वो सारा सेकेंडरी ग्रुप में नहीं होता। मतलब प्राइमरी ग्रुप जो है स्मॉल इन साइज, बट सेकेंडरी ग्रुप्स आर लार्ज इन साइज, ठीक है। और प्राइमरी ग्रुप जो है वो परमानेंट बेस्ड भी होते हैं, ड्यूरेबल होते हैं, लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, ठीक है। और सेकेंडरी ग्रुप्स ऐसे नहीं होते, मतलब ड्यूरेबल नहीं होते, क्लोज रिलेशंस के ऊपर डिपेंड नहीं करते और लॉन्ग लास्ट नहीं होते, ठीक है। सेम हम उसमें जो प्राइमरी ग्रुप में इम्पर्सनल रिलेशनशिप होते हैं, ठीक है, और इंटीमेट करते हैं, लेकिन सेकेंडरी ग्रुप में ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। और जो जो प्राइमरी ग्रुप में इंटीमेसी और इंटरेक्शन है वो बहुत हाई रेट पे होती है, हम मेंटली और साइकोलॉजिकली बहुत अटैच होते हैं एक दूसरे के साथ, बट सेकेंडरी ग्रुप में ऐसा कुछ नहीं होता, और रिलेटिवली लोअर देन दैट इन प्राइमरी, ठीक है। नीचे मैंने यहाँ पे मेंशन जैसे करा हुआ द रिलेशन अमंग द टीचर एंड स्टूडेंट, ठीक है, आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाएगी इसको अगर आप पढ़ेंगे गौर से समझेंगे। बायर्स एंड सेलर्स, हमारा कोई सेल्फ इंटरेस्ट नहीं होता, ठीक है, बस काम से काम है एंड दैट्स इट। वोटर्स एंड कैंडिडेट्स, अब जैसे वोटर को कैंडिडेट से वोट लेने होते हैं, तो वो कैसे उसके आगे पीछे भाग रहा होता है, तो सेम ऐसे ही, क्योंकि उसका सेल्फ इंटरेस्ट होता है। तो बाकी ये कि आपको सेकेंडरी ग्रुप्स की यहाँ पे मैंने एग्जांपल्स भी मेंशन करी हुई, वो भी आपको उससे भी बहुत कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। तो कहने का मकसद ये है कि जो सेकेंडरी ग्रुप्स होते हैं ये इनडायरेक्ट होते हैं, शॉर्ट टर्म पे होते हैं, टेम्प्रेरी होते हैं, यू कैन से कैजुअल और इम्पर्सन होते हैं, ठीक है, इम्पर्सन लेस देन लोअर देन सॉरी, ठीक है, इम्पर्सन होते हैं। और दूसरा ये कि इनकी जो इंटीमेसी और इंटेंसिटी है, वो जो इंटेंसिटी का रेट है, जो शिद्दत है, वो बहुत कम होती है, लेकिन प्राइमरी ग्रुप में इंटीमेसी और इंटेंसिटी रेट बहुत हाई होता है। हम इमोशनली जो है ना बहुत एक दूसरे की हेल्प करने के आगे करने में आगे आगे होते हैं, लेकिन सेकेंडरी ग्रुप में ऐसा कुछ नहीं होता। ट्रेड की बात है, टेक एंड गिव वाली, इसमें सेकेंडरी वाले ग्रुप में बात होती है, ठीक है। पर्सनल इंटरेस्ट आर प्रेफर्ड एंड देयर इज लैक ऑफ इमोशंस एंड एसोसिएशन इन रिलेशनशिप्स, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड, एंड दैट्स इट। आई होप आपको बहुत कुछ समझ आ गया होगा दोनों ग्रुप्स का, ठीक है।